Banode, co-founder of Alliance Educations. Today I am going to deliver lecture on relative motion. What is meant by relative motion? हम एक example से consider करते हैं. जैसे कि आपको screen पे एक plane दिखाई दे रहा है. Consider speed of plane is moving with velocity of 10 meter per second. So अभी हमने जो velocity of plane कहा, it is nothing but the velocity of plane with respect to ground. रिमेंबर, जिसके रिस्पेक्ट में हम वेलोसिटी कंसिडर करते हैं वो स्टेशनरी होता है. सो यहाँ पर वेलोसिटी ऑफ प्लेन विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड, इट मींस प्लेन इज मूविंग विथ अ वेलोसिटी ऑफ 10 पर सेकेंड एंड ग्राउंड इज स्टेशनरी. सो अगर हमें कंसिडर करना है वेलोसिटी ऑफ ग्राउंड विथ रिस्पेक्ट टू प्लेन, सो वेलोसिटी ऑफ ग्राउंड अगर हमें फाइंड आउट करनी है विथ रिस्पेक्ट टू प्लेन, जिसके रिस्पेक्ट में हम वेलोसिटी फाइंड आउट करते हैं वो होता है स्टेशनरी. सो यहाँ पे ग्राउंड की वेलोसिटी क्या होगी? सो हमें कंसिडर करना पड़ेगा, अगर प्लेन फॉरवर्ड डायरेक्शन में 10 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से मूव हो रहा है और हमने प्लेन को स्टेशनरी कर दिया, सो इट मींस ग्राउंड इज मूविंग बैकवर्ड विद अ वेलोसिटी ऑफ 10 मीटर पर सेकेंड. सो वेलोसिटी ऑफ ग्राउंड विल बी 10 मीटर पर सेकेंड. एक और एग्जाम्पल से कंसिडर करते हैं. कंसिडर अनादर प्लेन. Both the plane are moving along the same direction with the same velocity. So यहाँ पर relative velocity क्या होनी चाहिए? So इस केस में relative velocity होती है zero. If two bodies or two objects are moving along the straight line in the same direction with the same velocity, then relative velocity is always equal to zero. So what is relative velocity? The velocity of one body relative to another is called as its relative velocity. हम जितनी भी velocity आज तक बताते आए हैं वो सब velocity जो होता है वो with respect to ground होता है. Case one consider करते हैं हम. Two bodies are moving along the same straight line. Suppose यहाँ पे two bodies हैं जो same straight line में move कर रही हैं. So red car and green car. Velocity of red car is given, it is 25 meter per second, and velocity of green car is 35 meter per second, and we need to find out relative velocity. So सबसे पहले हम एक formula consider करते हैं, relative velocity of one with respect to two, इसे v12 भी लिखा जाता है, and it is given by velocity of one माइनस वेलोसिटी ऑफ टू. मींस अगर हमें फाइंड आउट करना है वेलोसिटी ऑफ रेड कार विथ रिस्पेक्ट टू ग्रीन कार, इट कैन बी रिटन एज वेलोसिटी ऑफ आर जी, एंड इट इज गिवन बाय वेलोसिटी ऑफ आर माइनस वेलोसिटी ऑफ जी. वेलोसिटी ऑफ आर, क्योंकि वेलोसिटी वेक्टर क्वांटिटी है, हमें डायरेक्शन कंसिडर करनी पड़ेगी. रेड कार इज मूविंग अलोंग पॉजिटिव डायरेक्शन ऑफ एक्स एक्सिस, so velocity of red car is 25 meter per second or 25 i, and green car is moving towards negative direction of x axis, hence its velocity is minus 35 meter per second or minus 35 i. So velocity of red with respect to green is given by velocity of r minus velocity of g. Velocity of r is 25 minus velocity of g is minus 35. Hence velocity of red car with respect to green is 60 meter per second. So इसी तरीके से अगर हमें find out करना है velocity of green with respect to red, so ये कैसे मिलेगा? Velocity of green minus velocity of red. Velocity of green is minus 35 and velocity of red 25. Hence velocity of green with respect to red is minus 60 meter per second. Case 2, relative motion at angle other than 90. Remember, अगर दो object एक दूसरे को 90 degree पे move कर रहे हैं, so resultant magnitude का formula according to the vector is given by Pythagoras theorem. So यहाँ पर red car is moving with velocity of 25 meter per second and green car
is moving upward with a velocity of 35 meter per second. And we have to find out velocity of green with respect to red. So, ऐसे केस में, remember, जिसके respect में velocity find out करनी है, उसे stationary कर दो और उसके direction change करनी पड़ेगी. So, stationary करने के लिए सबसे simple trick है, जितनी velocity से वो move कर रहा था, उतनी ही velocity उसे opposite direction में दे दी जाए. So, new direction of red car is backward and green car is upward. Hence, initially, जब दोनों कार मूव कर रही थी, तब दोनों इस जंक्शन पे आके मिल रही थी. लेकिन अब रेड कार स्टेशनरी है, तो ग्रीन कार को रेड कार को मीट करने के लिए इस पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव करना पड़ेगा. Hence, यहां पर दिस इज ग्रीन कार एंड हियर इज रेड कार. सो रेड कार क्योंकि स्टेशनरी है, ग्रीन कार को रेड कार की तरफ जाने के लिए कुछ इस डायरेक्शन में जाना पड़ेगा और ये हमें देगा वेलोसिटी ऑफ ग्रीन विथ रिस्पेक्ट टू रेड. सो यहां पर मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी ऑफ ग्रीन कार इज 35 एंड मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी ऑफ रेड कार इज 25. सो यहां पे मैग्नीट्यूड ऑफ ग्रीन विथ रिस्पेक्ट टू रेड अगर हमें फाइंड आउट करना है तो पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करना पड़ेगा. सो अकॉर्डिंग टू द पाइथागोरस थ्योरम वेलोसिटी ऑफ ग्रीन विथ रिस्पेक्ट टू रेड इज गिवन बाय अंडर रूट ऑफ वेलोसिटी ऑफ रेड द स्क्वायर प्लस वेलोसिटी ऑफ ग्रीन द स्क्वायर. अगर हम ये मैग्नीट्यूड इसमें सब्स्टिट्यूट करते हैं हमें आंसर मिलेगा 43 मीटर पर सेकेंड. केस 3, रिलेटिव मोशन एट एंगल अदर देन 90. सो यहां पर दो ऑब्जेक्ट है जो एक दूसरे की तरफ मूव कर रहे हैं विथ डिफरेंट वेलोसिटी, बट दोनों के स्टार्टिंग पॉइंट भी डिफरेंट है. रिमेंबर, सो सपोज यहां पर दिस इज प्लेन ए और उसका ये डायरेक्शन है एंड दिस इज प्लेन बी और ये प्लेन बी का डायरेक्शन है. हमें फाइंड आउट करना है वेलोसिटी ऑफ ए विथ रिस्पेक्ट टू बी. सो ऐसे केस में, जैसे कि हमने पहले वाले केस में देखा, जिसके रिस्पेक्ट में वेलोसिटी फाइंड आउट करना है उसे स्टेशनरी करना है. सो यहां पे हमें बी के रिस्पेक्ट में वेलोसिटी फाइंड आउट करना है तो बी को स्टेशनरी कर देंगे. सो बी को स्टेशनरी करने के लिए हमें बी के ऑपोजिट डायरेक्शन में वेलोसिटी करनी पड़ेगी. दिस इज वेलोसिटी ऑफ बी एंड वेलोसिटी ऑफ ए. सो अब बी स्टेशनरी हो चुका है, सो ए को अगर बी के तरफ मूव करना है तो इसे पर्टिकुलर इस डायरेक्शन में मूव करना पड़ेगा. सो ये हमें देगा वेलोसिटी ऑफ ए विथ रिस्पेक्ट टू बी और ये हमें मिलेगा ट्रायंगल लॉ ऑफ वेक्टर एडिशन. थोड़े अच्छे से हम डायग्राम को ड्रॉ कर लेंगे. सो ट्रायंगल लॉ ऑफ वेक्टर एडिशन, दिस इज वेलोसिटी ऑफ ए, दिस इज वेलोसिटी ऑफ बी एंड वेलोसिटी ऑफ ए बी. सो अकॉर्डिंग टू द ट्रायंगल लॉ वी कैन राइट वेलोसिटी ऑफ ए प्लस वेलोसिटी ऑफ बी is equals to velocity of AB. So ये रहेगा triangle of vector addition. एक और केस हम इसमें consider करते हैं, चलो इसे case 4 consider कर लेंगे. So according to the case 4, two bodies are moving in different direction, but दोनों के starting point same थे, body A एंड बॉडी बी. सो सपोज बॉडी ए का डिस्प्लेसमेंट है S1 एंड बॉडी टू का डिस्प्लेसमेंट है S2 और दोनों का पॉइंट ऑफ स्टार्ट सेम है. सो ऐसे केस में अगर हमें फाइंड आउट करना है डिस्प्लेसमेंट ऑफ ए विथ रिस्पेक्ट टू बी, सो इस केस में किसी को भी स्टेशनरी करने की जरूरत नहीं है. सो यहां पर हमें फाइंड आउट करना है डिस्प्लेसमेंट ऑफ ए विथ रिस्पेक्ट टू बी. ऐसे केस में बी से हम ए की तरफ देखेंगे, सो बी से हम ए की तरफ देखेंगे तो हमें कुछ ये पर्टिकुलर डायरेक्शन मिलेगी. इसे कहा जाएगा डिस्प्लेसमेंट ऑफ ए विथ रिस्पेक्ट टू बी. हम क्योंकि बी को स्टेशनरी कंसिडर करते हुए देख रहे हैं तो इसीलिए हम बी के साइड से ऑब्जर्व करेंगे. सो यहां पर इस पर्टिकुलर केस में
ट्रायंगल लॉ ऑफ वेक्टर एडिशन कैसे लगेगा? सो ट्रायंगल लॉ ऑफ वेक्टर एडिशन लगेगा एस टू प्लस एस ए बी इक्वल टू एस वन. सो एस ए बी इज इक्वल्स टू एस वन माइनस एस टू. ए बी को हम लिख सकते हैं वन टू. सो इट इज एस वन माइनस एस टू. जो हमने सबसे पहले फॉर्मूला यूज किया था वो यहां से बनता है. सो अभी तक हमने जितना भी पढ़ा उसे हम समराइज करते हैं. बट उसके पहले हम देखते हैं कि अगर हम डिस्प्लेसमेंट को डिफ्रेंशिएट करते हैं तो क्या मिलेगा. इस पर्टिकुलर इक्वेशन को अगर हम डिफ्रेंशिएट करते हैं विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, सो वी विल गेट वेलोसिटी ऑफ वन टू इक्वल टू वेलोसिटी ऑफ वन माइनस वेलोसिटी ऑफ टू. एंड अगेन इसे हम डिफ्रेंशिएट करते हैं सो हमें मिलेगा एक्सेलरेशन ऑफ वन टू इक्वल टू एक्सेलरेशन ऑफ वन माइनस एक्सेलरेशन ऑफ टू. सो रिलेटिव मोशन हमने देखा कि सबसे पहले हमने क्या पढ़ा, अगर टू बॉडीज सेम डायरेक्शन में जा रही है वन एंड टू, सो वेलोसिटी रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ वन टू इज गिवन बाय वेलोसिटी ऑफ वन माइनस वेलोसिटी ऑफ टू. टू बॉडीज ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रही है तब रिलेटिव वेलोसिटी हमें मिलती है वेलोसिटी ऑफ वन प्लस वेलोसिटी ऑफ टू से. टू बॉडीज म्यूचुअली परपेंडिकुलर डायरेक्शन में मूव कर रही है सो उसका मैग्नीट्यूड हमें मिलता है पाइथागोरस थ्योरम से. और कुछ एक पर्टिकुलर एंगल थीटा से मूव कर रहा है तो उसका मैग्नीट्यूड का फॉर्मूला होता है रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ वन टू ज स्क्वायर इज इक्वल्स टू वेलोसिटी ऑफ वन ज स्क्वायर प्लस वेलोसिटी ऑफ टू ज स्क्वायर माइनस टू वी वन वी टू कॉस थीटा. सो दिस इज इट. नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे न्यूमेरिकल बेस्ड ऑन रिलेटिव velocity. Thank you.